मास्टर प्रोडक्ट है, जो आज के समय की सबसे बड़ी नीड है, आज के युग में सबसे बड़ी जरूरत है, वो है एल्कलाइन मिनरल ड्रॉप। डॉक्टर नेचर एल्कलाइन मिनरल ड्रॉप। जब भी प्रोडक्ट का नाम बोले आप पूरा डॉक्टर नेचर के साथ में पूरा नाम बोले, डॉक्टर नेचर एल्कलाइन मिनरल ड्रॉप। और इस मिनरल ड्रॉप की विशेषता क्या है ये जानने से पहले सबसे पहले हम देख लेंगे इसका उपयोग कैसे करते हैं, राइट। तो आप लोगों ने किया भी होगा, बहुत सारे लोगों ने। ऐसा एक आप पानी का ग्लास ले सकते हैं, आप देख पा रहे हैं, ठीक से शायद नहीं दिख रहा होगा तो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ऐसा एक पानी का ग्लास ले लीजिए और ऊपर से आप जो है एल्कलाइन मिनरल ड्रॉप डॉक्टर नेचर का ये आप ले लीजिए और इसमें से आप 1 2 3 4 और ये 5 ड्रॉप डाल सकते हैं, इससे ज्यादा भी डाल सकते हैं। और एक चम्मच लीजिए और चम्मच से हिला लीजिए। मेरे पास अभी बड़ा चम्मच है, ऑफिस में छोटा नहीं है तो आप छोटा भी ले सकते हैं, बड़ा जरूरी नहीं है कि आप हमेशा बड़ी चम्मच ले। जैसा मैं कर रहा हूँ वैसा ही करें। आप इसको थोड़ा सा हिला लीजिए और इसको सिप कर करके धीरे धीरे आप पी सकते हैं। दिन में 2 बार 3 बार पी सकते हैं। और क्यों जरूरत है एक्चुअल में, सबसे पहला इसका नाम है एल्कलाइन। तो आखिर एक्चुअल में एल्कलाइन ये क्या बला है और ये क्यों जरूरत है। एल्कलाइन को हिंदी में क्षारीयता बोलते हैं, राइट। तो कोई भी चीज होती है या तो वो अम्लीय होती है या क्षारीय होती है। कुछ चीजें न्यूट्रल पीएच में भी होती है। अब ये पीएच क्या है, पीएच एक्चुअल में क्षारीयता और अम्लता को नापने का एक पैमाना है, राइट। जैसे आप स्केल से किसी चीज को नापते हैं तो सेंटीमीटर या मीटर होता है, या किसी चीज को वजन नापते हैं तो किलोग्राम्स में होता है या ग्राम्स में होता है। तो इसी तरीके से इसको नापने का पैमाना, कोई चीज खट्टी है या फिर वो नमकीन यानी कि क्षारीय है, इसको नापने के लिए पीएच मीटर काम में लिया जाता है, एक इक्विपमेंट काम में लिया जाता है, जो कि आजकल बाजार में हैंड पीएच मीटर भी आता है, यानी कि हाथ में लेके आप उसको छोटा सा पेन के जैसा आता है, आप उसको डुबो के आप चेक कर सकते हैं। तो पीएच का जो रेंज होता है वो 0 से लेके 14 तक का एक रेंज होता है, राइट। तो कोई चीज अगर 1 है यानी कि उसका अगर आप पीएच नापते हैं और 1 है तो यानी कि वो अम्लीय है। और 7 तक अगर रहता है, 1 2 3 4 5 6 7, तो 7 से नीचे जितना भी है अम्लीय है। अगर 1 अगर आ रहा है किसी का पीएच यानी कि बहुत ज्यादा अम्लीय है, यानी कि बहुत ज्यादा खट्टा है। और अगर 7 से ऊपर आ रहा है, 7.5 आ रहा है, 8 आ रहा है, 8.5 आ रहा है, यानी कि वो क्षारीय है। और अगर वो 14 तक जाता है तो बहुत ज्यादा क्षारीय है। तो हमारे शरीर को जो पीएच चाहिए होता है वो पीएच चाहिए होता है 7 से लेके और 8 8.5 9 पीएच तक नॉर्मली, राइट। तो हमारे शरीर के लिए खटाई यानी कि एसिडिटी की जरूरत है और एल्कलिनिटी भी जरूरी है। तो हमें एसिडिक फूड भी हम लोग खाते हैं क्योंकि हमारा भोजन जो पचता है वो उसको पचाने के लिए शरीर एसिड्स निकालता है बहुत सारे, राइट। अगर हम लोग ऑलरेडी एसिडिक फूड खा रहे हैं तो एसिड बॉडी भी बना रही है और आप बाहर से भी एसिड खा रहे हैं तो आपकी एसिड की मात्रा बढ़ जाती है और उसकी वजह से बहुत सारे रोग होते हैं। साइंस ये कहती है, आयुर्वेद ये कहता है कि अम्लता बढ़ने की वजह से, एसिडिटी की बढ़ने की वजह से आपका पित्त बढ़ता है। जैसे वात पित्त कफ 3 चीजें हम लोग जानते हैं हमारे स्वास्थ्य को जो प्रभावित करती है। तो पित्त जो तत्व है वो बढ़ जाता है क्योंकि पित्त हमारा शरीर भी बनाता है, राइट। हमारे शरीर में पित्ताशय नामक एक अंग होता है जिसका काम ही पित्त बनाना है। तो हमारे शरीर में बहुत सारी चीजों को पचाने के लिए अम्लता हमारा शरीर बनाता है, यानी कि बहुत सारे एंजाइम्स और एसिड छोड़ता है जिससे कि हमारा भोजन गल के पच जाता है। लेकिन अगर हम बाहर के जो भोजन ले रहे हैं वो भी अगर एसिडिक लेंगे, क्योंकि एसिड तो बॉडी खुद बनाती है, राइट। बाहर से भी अगर एसिड लगातार हम लोग ज्यादा लेंगे तो हमारी बॉडी के अंदर ओवरऑल एसिडिटी बढ़ जाती है और उसकी वजह से बहुत सारे रोग, क्या क्या रोग हो सकते हैं एक सामान्य व्यक्ति भी जानता है। हमारे घरों में भी हमारे दादा परदादा, हमारी दादी नानी हमको बताती होंगी कि एसिड यानी कि पित्त बढ़ने से घुटनों का दर्द हो जाता है, राइट। जिनको दर्द की समस्या होती है उनको खटाई कम खानी होती है, यानी कि उनको एसिड कम लेना है। एसिड लेने से पेन बढ़ जाते हैं, बॉडी के सारे पार्ट्स के पेन बढ़ जाते हैं। उसके अलावा जिसको हम एसिडिटी बोलते हैं, वो एसिडिटी की समस्या से हमें हार्ट बर्न होने लगता है, यानी कि आपको जलन होती है। बहुत सारे लोगों को अल्सर हो जाते हैं पेट के अंदर। और इसी तरीके से और बीमारियां जैसे कैंसर की जो बीमारी है, यानी कि कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने के लिए एसिडिक मीडियम चाहिए, यानी कि शरीर में अम्लता ज्यादा चाहिए तब कैंसर बढ़ता है। यानी कि कैंसर को रोकना अगर है तो हमारे शरीर में अम्लता को, एसिड को कम करना होगा, राइट। तो ये एक दिन में कम नहीं होता है कि अचानक आप कुछ चीज ले लेंगे जिससे पेट में किसी की एसिडिटी हो रही है और वो एसिड कम करने का, जैसे डॉक्टर नेचर का एसिड नोबर्टी ले लेगा, उधर निरोगी ले लेगा,
या बाजार में और कोई दवाई है जो एसिडिटी कम करने के लिए, तो आप सोचते हैं एसिडिटी कम होगी, एक्चुअल में वो एसिडिटी कम नहीं हुई है। एसिडिटी तो लगातार आपकी बॉडी की प्रकृति बन जाती है और आपके ब्लड में एसिड बढ़ जाता है, एक्चुअल में वो एसिडिटी होती है। तो एक दिन में वो ठीक नहीं होती है, इट टेक्स टाइम, वो एक प्रोसेस है, वो कई महीनों और कई दिनों में जाके आपकी बॉडी की धीरे धीरे एसिडिटी कम होने लगती है, राइट। तो आपका कैंसर हो गया, चाहे डायबिटीज हो गया, हार्ट के प्रॉब्लम हो गए, जोड़ों का दर्द हो गया, इसके अलावा जो हार्मोन्स का इम्बैलेंस है, चाहे थायराइड हो या महिलाओं में पीसीओडी का प्रॉब्लम हो, आपके डाइजेशन से संबंधित प्रॉब्लम हो, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम हो, यानी कि कुछ लोगों को पेट में जो है दर्द होता रहता है, या फिर जो है कुछ भी खाते हैं उनको लूज मोशन हो जाते हैं, बार बार उनको वॉशरूम जाना पड़ता है, ये सारी चीजें एक्चुअल में एसिडिटी की वजह से होती है। तो एल्कलाइन अगर मीडियम है, अगर हम पानी या हमारा भोजन है वो क्षारीय है, तो हमको ये सब समस्याओं से बच सकते हैं। अब सबसे पहले आते हैं कि एक्चुअल में डॉक्टर नेचर का जो एल्कलाइन मिनरल ड्रॉप है, इसमें क्या ऐसे तत्व हैं जिसकी वजह से एल्कलाइन है, राइट। तो एल्कलाइन होने के लिए ज्यादातर जो खनिज लवण है, जिनको हम खनिज लवण बोलते हैं, मिनरल्स बोलते हैं, ये एक्चुअल में क्षारीयता को बढ़ाने वाले होते हैं। ये खनिज लवण कहाँ पाए जाते हैं? ज्यादातर ये चट्टानों में पाए जाते हैं, पृथ्वी में पाए जाते हैं, यानी कि सॉइल में, जमीन में पाए जाते हैं, और रॉक्स में पाए जाते हैं, राइट। तो ये चट्टानों से या मिनरल्स जो भी और चीज है, वाटर इसका सोर्स है, जो कि अल्टीमेटली चट्टानों से ही पानी तक मिनरल्स पहुंचते हैं पानी में। तो ये वाटर और रॉक से जो है आइसोलेशन करे हुए मिनरल्स हैं। सबसे पहला इसमें तत्व है अल्कलाइन मिनरल ड्रॉप में कैल्शियम। कैल्शियम का नाम लेते ही हम समझते हैं कि ये हड्डियों के लिए बहुत अच्छा है, राइट। हर इंसान समझता है, चाहे वो पढ़ा लिखा है कि नहीं है, लेकिन कैल्शियम हमारे शरीर की आवश्यकता है। कैल्शियम हमें जितना चाहिए होता है, एक आम भारतीय को जितना कैल्शियम हमारी जरूरत होती है, डेटा ये बताता है, साइंटिफिक डेटा ये कहते हैं कि भारत के अंदर लोगों को, एक आम इंसान को जितना कैल्शियम चाहिए होता है, उसका मात्र 10 से 15% कैल्शियम हम लोग हमारी डाइट से ले पाते हैं। वैसे कैल्शियम बहुत सारी चीजों में होता है, जैसे कि हमारे बहुत सारे सब्जियां हैं, उनमें भी कैल्शियम होता है, बहुत सारा नट्स हैं जो ड्राई फ्रूट हैं, फिर हमारे दूध है, दूध से बने हुए और उत्पाद हैं, पनीर है, छेना है, इवन अंडे हैं, फिश है, इनमें बहुत सारी चीजें, जो नॉन वेज खाते हैं तो बहुत सारे चीजों के अंदर कैल्शियम पाया जाता है। लेकिन बात यह कि हम लोग कितना कैल्शियम खाते हैं और इसको कितना कुक करते हैं। कैल्शियम हम जो खा रहे हैं, मैं पढ़ रहा था कि एक्चुअल में तकरीबन 400 ग्राम हम लोग हरे फल और सब्जियां खाते हैं, तो उनसे हमारे खनिज लवण की पूर्ति हो जाती है। यानी कि प्रतिदिन 365 दिन आपको तकरीबन 400 ग्राम हरे फल या सब्जियां आपको खाना चाहिए, ये साइंस कहती है, हमारे आहार विशेषज्ञ कहते हैं। लेकिन क्या हम लोग खा पा रहे हैं? अगर नहीं खा पा रहे हैं तो हमको खुद मालूम है कि हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी लगातार रह रही होगी, राइट। अब कैल्शियम के क्या क्या फायदे हैं ये देख लेते हैं। योर बॉडी नीड्स कैल्शियम टू बिल्ड एंड मेंटेन, बनाने और मेंटेन करने के लिए, किसको? यानी कि हड्डियों को आपको बनाने के लिए। यानी कि जब बच्चे बढ़ रहे होते हैं उस समय भी कैल्शियम की बहुत जरूरत होती है, क्योंकि आपको विकास में, आपकी हाइट बढ़ाने के लिए, इन सब चीजों की, क्योंकि आपकी हड्डियां बढ़ती है, आपका ढांचा आपका बढ़ता है बॉडी का, उस समय कैल्शियम की और ज्यादा आवश्यकता होती है। प्रेग्नेंट लेडीज को, लैक्टेटिंग लेडीज को जो कि मिल्क फीडिंग करा रही है, उस समय कैल्शियम की आवश्यकता होती है। और पूरे जीवन भर हमारे हड्डियों की देखरेख, मरम्मत के लिए हमें कैल्शियम की आवश्यकता होती है। वियर एंड टियर हमारी हड्डियों में लगातार होता रहता है, इसकी वजह से हमें मेंटेन करने की आवश्यकता होती है। इसके अलावा कैल्शियम हमारे हार्ट की, हृदय की मांसपेशियों को और नर्वस सिस्टम को फंक्शनिंग के लिए, उनकी कार्य विधि जो कार्य करते हैं हमारा हार्ट और हमारे मसल्स और हमारे नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र, इनके लिए कैल्शियम की आवश्यकता होती है। कैल्शियम विटामिन डी के साथ मिलकर और भी बहुत सारे फायदे करते हैं हड्डियों के अलावा, जैसे कि कैंसर से आपको बचाने का काम करते हैं, डायबिटीज से बचाने का काम करते हैं, हाई ब्लड प्रेशर से बचाने का काम कैल्शियम करता है।